ओके, सो स्क्रू खोल दिया हो गाइस, और ये आप देख सकते हो कि इसके अंदर काफ़ी सारी गंदगी है, काफ़ी सारे पोल्यूटेंट्स आ चुके हैं इसके अंदर। सो या क्लीनिंग इज़ अ मस्ट। हे हेलो एंड वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ मोटोमेंटर। राइट गाइस, आज के इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ अपनी मोटरसाइकिल का एयर इंडक्शन सिस्टम क्लीन। सो ये गाइस मैं क्यों कर रहा हूँ, इसका बेनिफिट क्या होता है, ये किस लिए इस्तेमाल होता है और इसे कैसे क्लीन करते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। सो गाइस वीडियो में बने रहिए और वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक ज़रूर देखिए। सो गाइज इस एआईएस को रिमूव करना काफ़ी आसान होता है। ये सिर्फ एक बोल्ट पे ही कनेक्टेड होता है। वो एक बोल्ट आप खोल लीजिए और बाकी सारे जो पाइप्स है उसको डिस्कनेक्ट कर लीजिए। डिस्कनेक्ट करने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा गाइज आपके हाथ में, और वीडियो के आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि इसे कैसे ओपन करते हैं और इसे कैसे क्लीनिंग करते हैं। सो आप देख सकते हो गाइज इसके साइड में कुछ क्लिप्स लगे हुए हैं। सो ये क्लिप्स को हमें लूज़ करना है, इसे प्रेस करके आप निकाल सकते हो। तो काफ़ी आसान होता है गाइज, आप स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये कर सकते हो। सो ये प्रेस एंड फिट होता है, उसी तरीके से ये रिमूव भी हो जाता है। काफ़ी आसान है इसे रिमूव करना। सो इस साइड का मैं रिमूव करके आपको बता देता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ आती है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख सकते हो कि ये एक स्प्रिंग थी यहाँ पे गाइज, जो कि एक डायफ्राम से कनेक्टेड थी। सो आप देख सकते हो इसे मैं प्रेस कर रहा हूँ और ये काफ़ी आसानी से प्रेस हो जाता है। मोस्ट ऑफ द कंडीशन में अगर ये चीज़ ख़राब होती है तो इसका डायफ्राम जो है वो फट जाता है या तो फिर वो निकल जाता है गाइस। तभी आपको समझ जाना है कि ये डायफ्राम कुछ यूज़ का नहीं है और आपको एक नया एयर इंडक्शन सिस्टम की ज़रूरत है। अगर ये एयर इंडक्शन सिस्टम प्रॉपरली काम कर रहा है, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, ये देखिए मैं यहाँ से प्रेस कर रहा हूँ और ये एयर प्रेशर की मदद से ये आपको आगे भी उसका प्रेशर दिख रहा होगा। सो गाइस इसे खोलना काफ़ी आसान है, बस इस 4 स्क्रू को आप अनस्क्रू कीजिए और ये क्लीनिंग के लिए रेडी हो जाएगा। ओके, सो स्क्रू खोल दिया हो गाइस, और ये आप देख सकते हो कि इसके अंदर काफ़ी सारी गंदगी है, काफ़ी सारे पोल्यूटेंट्स आ चुके हैं इसके अंदर। सो या क्लीनिंग इज़ अ मस्ट, और इसे क्लीन करने के लिए गाइस मैं पेट्रोल का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप इसे डीजल से भी यूज़ कर सकते हो या फिर आपके पास अगर केरोसिन है सो आप केरोसिन से भी इसे क्लीन कर सकते हो। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इसका ऊपर का हिस्सा जो है वो क्लीन कर लूँगा और इसके बाद हम इसके अंदर भी खोल के मैं आपको बता देता हूँ कि क्या क्या चीज़ आपको देखने मिलेगी। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये स्क्रू खोल लेना है, और ये एल्यूमिनियम की पट्टी है गाइस। ओके, दिस स्ट्रिप, ये स्ट्रिप को आप रिमूव कर दीजिए इस तरीके से। ओके, सो गाइस स्ट्रिप निकालते वक्त इसके अंदर जो लगा हुआ ये नट है ये अंदर गिर गया था एक्चुअली। सो व्हेन यू डू इट जस्ट मेक श्योर दैट यू कीप एन आई ऑन दिस। सो गाइस आपको इस एयर इंडक्शन का अगर बहुत डीप में एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आपको मैं कुछ लिंक्स आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो को एक्सेस कर सकते हो। सो गाइस एयर इंडक्शन सिस्टम एक्चुअली होता क्या है, बहुत ही आसान शब्दों में मैं आपको बता देता हूँ। सो बेसिकली व्हाट इट डज इज इट एड्स फ्रेश एयर इनटू योर एग्जॉस्ट पाइप। सो गाइज ये फ्रेश एयर लेता है और जो भी आपके एग्जॉस्ट यानी कि इंटरनल कंबशन होने के बाद जो भी हार्मफुल गैसेस निकलते हैं लाइक कार्बन डाइऑक्साइड, उस हार्मफुल गैसेस के अंदर ये फ्रेश एयर मिक्स कर देता है। सो फॉर एन एग्जांपल, अगर आपके इंजन में से 100% कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, उसके अंदर अगर हम फ्रेश एयर अगर मिक्स कर देंगे सो ऑब्वियसली दो हमारा जो आउटपुट है उस आउटपुट में हमको 100% कार्बन डाइऑक्साइड नहीं मिलेगा। इट विल डाइल्यूट द कार्बन डाइऑक्साइड और उस तरीके से हम हमारे पोल्यूशन को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अगर ये कंपोनेंट अगर ख़राब हो जाता है गाइज आपका, सो आपको बाइक में कई सारी दिक्कत देखने मिलेंगी। फॉर एन एग्जांपल आपको मिसिंग जो कि मिसफायरिंग होता है वो देखने मिलेगा डीएसलेरेशन के टाइम पे। बाइक के पिकअप में आपको दिक्कत आएगी गाइस, गाड़ी जो है वो थोड़ा लेट उठेगी। इसके साथ साथ आपको एक्सेलरेशन में भी आपको थोड़ा बहुत फ़र्क देखने मिलेगा। सो गाइस दैट्स द रीज़न वाई इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू मेक श्योर वी क्लीन दिस पर्टिकुलर पार्ट। नई बाइक में इसे क्लीन करने की ज़रूरत नहीं है, वैसा तो इतना जल्दी ख़राब होता नहीं है गाइस। ये मेरी बाइक को ऑलमोस्ट 10 साल के ऊपर हो चुका है। दैट्स द रीज़न वाई आई थॉट कि लेट्स गेट दिस थिंग क्लीन, क्योंकि गाड़ी में वैसे भी मिसिंग का थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा था, पिकअप का इश्यूज़ आ रहा था। सो आई थॉट दैट लेट्स हैव अ लुक, और अगर ये कुछ ख़राब होगा तो इसे रिप्लेस कर देंगे। बट फॉर्चुनेटली ये बहुत अच्छी कंडीशन में निकला है गाइस। जैसे कि आपने देखा कि गाइज यहाँ पे बहुत सारा जो है गंदगी जमा हो गई थी। सो दैट्स द रीज़न आई एम जस्ट क्लीनिंग दिस एंड वी विल जस्ट गो एंड रीफिट दैट। सो गाइज आप
आपको ये नया ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है अनलेस एंड अनटिल ये आपका डिवाइस जो है वो फटा हो, या फिर इसके अंदर कुछ क्रैक्स आ चुके हो, या फिर इसके अंदर जो है बराबर से वैक्यूम क्रिएट नहीं हो रहा, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया है। ओनली इन दोज कंडीशंस यू कैन गो एंड यू कैन रिप्लेस इट, अदरवाइज़ ये आपको रिप्लेस करने की ज़रूरत नहीं, ये सालों साल चलता है गाइस, तो आप आपके पैसे इसमें बर्बाद नहीं कीजिए। ऑलराइट गाइस, सो आई थिंक वी आर ऑलमोस्ट डन हियर। यहाँ पे मैं फिट करके आपको दिखा देता हूँ, काफ़ी आसान है। जिस तरीके से हमने इसे निकाला था उसी तरीके से हमें इसे फिट करना है। एक ही बोल्ट पे ये फिट होता है, उसके बाद सारे पाइप्स आपको अपनी जगह पे लगा देने हैं। सो ऑनेस्टली स्पीकिंग गाइज, जो मेरी बाइक में प्रॉब्लम आ रहा था डीएसलरेशन के टाइम पे मिसिंग का जो प्रॉब्लम आ रहा था, ये क्लीन करने से वो तो फिक्स नहीं हुआ है, बिकॉज देयर मे बी अदर रीज़न फॉर दैट मिसिंग प्रॉब्लम। मैंने ये नया भी डाल के देखा लेकिन फिर भी दिक्कत आ रही है। दैट्स द रीज़न व्हाई आई सेड कि आप इसके पीछे पैसे बर्बाद मत कीजिए अनलेस एंड अनटिल इसका डायफ्रेम फटा हुआ हो। अगर डायफ्रेम ठीक है तो इसे क्लीन करके आप इसे फिर से लगा दीजिए और ये सालों साल अच्छे से काम करेगा गाइस। सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा गाइस। सो आई रिक्वेस्ट यू टू प्लीज़ मेक श्योर टू सब्सक्राइब दिस चैनल। मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लाता रहता हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।